नमस्कार दोस्तों। होप करता हूँ आपको मेरी वीडियोस बढ़िया लग रही होंगी। बहुत प्यार दे रहे हो मेरी वीडियो को, बहुत बहुत धन्यवाद। आज की जो वीडियो मेरी है तो वो सुपर मेटियोर के ऊपर ही है। अगर आप हार्ले जैसा साउंड चाहते हो, हार्ले जैसी बाइक चाहते हो, लुक चाहते हो कि आपका दबदबा बना रहे आसपास आपके ग्रुप के अंदर, आपके बाइकर ग्रुप के अंदर, आप सुपर मेटियोर ले लीजिए। बहुत हैवी साउंड है, बहुत हैवी बाइक है, बिल्कुल हार्ले लगती है। आपको बताता हूँ वो हार्ले जैसा साउंड कैसे प्रोड्यूस करेगी, आपको पूरा सुनाऊंगा, आप टेंशन मत लीजिए। देखिए, हम इसके एग्जॉस्ट उतारेंगे, फिर आपको साउंड सुनाऊंगा, आपकी हर एक मनोकामना पूरी हो जाएगी इससे। करता हूँ आपको वीडियो ये भी वीडियो लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों बहुत कमेंट आए, बहुत प्यार दिया लोगों ने। होप करता हूँ आपको वीडियो बढ़िया लगे होगी दोस्तों।